हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका हमारे चैनल नॉलेज फैक्ट्री में। और जेके एसएसबी द्वारा एक इम्पॉर्टेंट नोटिस निकाला गया है। और ये नोटिस जो है ये टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड है, जो कि इन पोस्टों के लिए कंडक्ट करवाया जाएगा। जैसे कि जूनियर असिस्टेंट हो गया, कैडर क्लर्क हो गया, कैशियर हो गया, जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर कम जूनियर असिस्टेंट क्लर्क, स्टोर अटेंडेंट एंड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ड्यूटी कैडर। तो इसमें जो है ड्यूटी कैडर के भी कैंडिडेट्स हैं, डिवीज़न कैडर के भी हैं और वेरियस डिस्ट्रिक्ट के भी हैं। तो इन सभी जो पोस्टों के लिए जो है वो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। और ये पोस्टें जो थी ये नोटिफिकेशन नंबर 4, 5, 6, 7 2020 एंड 1, 2, 3 ऑफ 2021 जो थी वो एडवर्टीज़ की गई थी जेकेएसएसबी द्वारा। तो इस नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा हुआ है कि जो थर्ड फेज में जो टाइपिंग टेस्ट होने हैं इन सभी पोस्टों के लिए, जैसे कि जूनियर असिस्टेंट, कैडर क्लर्क, कैशियर, जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर कम जूनियर असिस्टेंट क्लर्क, स्टोर असिस्टेंट एंड वेलफेयर ऑर्गेनाइज़र। तो इन सभी के लिए जो है वो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाए जाएंगे 25 नवंबर से लेके ऑनवर्ड, जो कि NIELIT जम्मू में कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो ये एक कंप्यूटर इंस्टीट्यूट है, यहाँ पे ये टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। दिस नोटिफिकेशन अलॉन्ग विद द डिटेल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट कॉल फॉर टाइपिंग टेस्ट। तो इसी लिस्ट में जो है वो कैंडिडेट्स के नेम भी मेंशन है और उनका वेन्यू भी मेंशन है कि उनका टाइपिंग टेस्ट कहाँ पे होना है, और डेट भी मेंशन है कि कौन सी डेट को ये उनका टाइपिंग टेस्ट होना है। तो ये जहाँ आप स्क्रॉल करेंगे तो अक्षर जो ए आएगा वहाँ पे आपको जो है कैंडिडेट्स के नेम भी देखने को मिल जाएंगे, डेट भी देखने को मिल जाएगा, रिपोर्टिंग टाइम क्या है वो भी देखने को मिल जाएगा, डेट ऑफ बर्थ देखने को मिलेगा। तो ये जो सारे जो एग्ज़ाम जो है स्किल टेस्ट के जहाँ फिर टाइपिंग टेस्ट के, ये सारे कहाँ पे कंडक्ट करवाए जाएंगे? NIETIL जो इंस्टीट्यूट है, कंप्यूटर इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे जो है कंडक्ट करवाए जाएंगे। जहाँ पे जो मेंशन किया गया है ये देखिए ऊपर जहाँ पे लिखा हुआ है विद इफेक्ट फ्रॉम 20 नवंबर 2021 ऑनवर्ड एट NIELIT जम्मू। तो ये इंस्टीट्यूट का नाम है, यहाँ पे ये टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। तो इसके लिए द कैंडिडेट मस्ट नोट दियर एडमिट कार्ड विल बी चेक्ड एट रजिस्ट्रेशन काउंटर एट द वेन्यू। तो उनके जो वो हैं एडमिट कार्ड हैं वो भी कैंडिडेट्स के साथ में होने चाहिए। और कुछ ना कुछ उनका आईडी प्रूफ, जैसे कि वोटर आईडी हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट हो गया, पैन कार्ड हो गया, राशन कार्ड, स्टूडेंट आईडी कार्ड, या कुछ भी जो आइडेंटिटी प्रूफ होता है वो उनके पास होना चाहिए। जब वो अपने सेंटर पे पहुंचेंगे वहाँ पे वो जो है उनका आइडेंटिटी कार्ड और उनका जो एडमिट कार्ड है वो चेक किया जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। जिन कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम है, टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम है या फिर स्किल टेस्ट है, उन सभी को अवेयरनेस हो गई होगी कि उनका टेस्ट 25 तारीख के ऑनवर्ड जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो वो सभी जो है अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर लें और जो है अपना टाइम और शेड्यूल भी जो है देख लें इस लिस्ट में। तो ये लिस्ट आपको जो है जेकेएसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे टॉप पे नोटिस देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। धन्यवाद।